ये हाथी गाड़ियों को आगे नहीं जाने देता, जिसकी वजह से ट्रैफिक जाम लग जाता है। ये समझदार हाथी इस लकड़ी से बने हुए रास्ते पर नहीं चढ़ता, क्योंकि इसके वजन से ये टूट जाता। ये खतरनाक हाथी अचानक से रोड पर चल रही गाड़ियों पर हमला कर देता है। इस बंदे ने इन हाथियों को बचपन से पाला था और अब ये इन हाथियों से 5 साल बाद मिल रहा है। दोस्तों, यह हाथी सोचता है कि ये बंदा पानी में डूब रहा है और इसकी मदद करने के लिए आ जाता है। getroffen. Das hier der Köln-Anfahrt bestimmt. Oh mein Gott.
दोस्तों ये गाड़ी कीचड़ में फंस गई थी, तो इन लोगों ने हाथी की मदद से इस गाड़ी को यहाँ से निकाल लिया। போகாதடா போ போ ஐயோப்பா ஒண்ணும் போடா ஒண்ணும் இல்லடா ये हाथी बहुत ज्यादा प्यासा था, तो इसने इस पूल में से पानी पी लिया जहाँ लोग भी नहा रहे थे। ये हाथी इस पेड़ के फल खाना चाहता था, तो इसने इस पेड़ को हिलाया ताकि फल नीचे गिर सकें और ये इन्हें खा सके। ये हाथी इन लोगों की कार को खिलौना बना के खेल रहा है और ये बेचारे अपनी कार के साथ ऐसा होता देख रहे हैं। चलो मत कर।